बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके लिए नमकीन गोश्त कढ़ाई की रेसिपी तैयार कर रहे हैं। इसको नोट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसको तैयार करने के लिए आपने कढ़ाई लेनी है, उसमें आपने 1 कप घी को शामिल कर देना है। हमारा घी गर्म हो गया। अब हम इसमें चॉप लहसुन अदरक को शामिल कर देंगे। 4 जगह आपने लहसुन के लेने हैं और 1 अदरक का पीस लेना है, उसको चॉप कर लेना है और 1 मिनट तक इसको पकाएंगे ताकि जो लहसुन अदरक है वो गोल्डन हो जाए। ये देखिए, इस तरह से जब लहसुन अदरक गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, अब हम इसमें गोश्त को शामिल कर देंगे। मटन का गोश्त आपने इसमें डाल देना। आपने 2 kg गोश्त का इस्तेमाल करना है। मटन का हमने इसमें इस्तेमाल किया। आप इसमें बकरे की रान का गोश्त भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, हड्डी वाला हमने गोश्त लिया है, हड्डी वाला गोश्त आपने लेना है। नमकीन गोश्त कढ़ाई हम आपके लिए तैयार कर रहे हैं। इस तरह से आपने इसको तैयार करना है। अब हम गोश्त का पानी खुश्क होने तक इसको पकाएंगे। इतना पकाना है कि गोश्त का जो पानी है वो खुश्क हो जाए। ये देखें, इस तरह से आपने गोश्त का पानी खुश्क कर लेना है। ये देखें, पानी बिल्कुल खुश्क हो गया गोश्त का। ये देखें, बिल्कुल खुश्क हो गया पानी। घी नज़र आ रहा है ना आपको? तो ये देखें, पानी बिल्कुल खुश्क हो गया। अब हम इसमें यखनी को शामिल कर देंगे गोश्त की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथ ही आपने इसमें 3 गिलास यखनी को शामिल कर देना। अब हम इसमें यखनी को शामिल कर दिया है। अगर आपके पास गोश्त की यखनी नहीं है तो आप चिकन की यखनी भी इसमें शामिल कर सकते हैं। 1 घंटे के लिए अब हम इसको कवर करके रख देंगे लो फ्लेम में, ताकि जो गोश्त है वो गल जाए। अब हमने एक पैन ले लिया है, इसमें हम 1 टेबलस्पून साबुत धनिया को शामिल कर देंगे। 1 टेबलस्पून इसमें जीरे को शामिल कर देंगे। अब इसको भून लेंगे। ये देखिए, अब आपने इसको चूल्हे पर रख के सेक लेना है। इतना सेकना है कि जो मसाले हैं उनकी खुशबू आना शुरू हो जाए। जो धनिया और जीरा हमने डाला उनकी खुशबू आना शुरू हो जाए, इतना हमने सेकना है इनको। ये देखें, इस तरह से जब मसाला भून जाएगा, इसकी खुशबू आना शुरू हो जाएगी, हम इसको कूट लेंगे। ये देखिए, आपने इसको चट्टू वट्टे में डालना है और इसको कूट लेना है इस तरह से। ये देखिए, इस तरह से आपने 1 पाव दही ली। में आपने 1 टीस्पून सफ़ेद मिर्च पाउडर को शामिल कर देना है। 1 टीस्पून काली मिर्च को शामिल कर देना है। भुना हुआ कूटा हुआ धनिया और जीरा शामिल कर देंगे। हस्बे ज़रूरत इसमें नमक को डाल देंगे और इसको मिक्स कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से आपने इसको मिक्स कर लेना है। ये देखें, दूसरी तरफ हमने गोश्त रखा हुआ था, देखें कितना अच्छा गल गया है। हम आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, कितना अच्छा गल गया और इसका पानी भी खुश्क हो गया। इस तरीके से आपने इसका पानी भी खुश्क कर लेना है। ये देखिए कितना अच्छा गल गया, आराम से टूट रहा है। इस तरीके से आपने गोश्त को गला लेना। अब हम इसमें मसालों वाली दही शामिल कर देंगे। अब हम इसमें दही को शामिल कर देंगे, 1 पाव दही, जिसमें हमने मसाले डाल दिए थे। अब दही के साथ गोश्त की भुनाई कर लेंगे। ये देखें, साथ ही आपने इसमें 8 से 10 हरी मिर्ची शामिल कर देनी है और अदरक, जूलियन में कटा हुआ अदरक शामिल कर देना। बस अब इसको मिक्स कर लेना। नमकीन गोश्त कढ़ाई हमने आपके लिए तैयार किया है। देखें, अब ये बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे। ये देखें, अब हम इसको सर्व करेंगे। इस तरह से आपने इसको सर्व करना है। ये देखें, ये कितना मज़े का डिलीशियस तैयार हुआ है। बहुत आसान है, मसाले भी इतने नहीं हैं, वही स्पाइस हैं जो आपके घर में पहले से मौजूद हैं। आपको स्पाइस के लिए भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इतना आसान और मज़े का तरीका हमने आपको बता दिया है। नमकीन गोश्त कढ़ाई आप घर में आसान तरीके से किस तरह तैयार कर सकते हैं, हमने आपको इतना आसान और मज़े का तरीका बता दिया है। अब ऐसे ही आपने इसको घर में तैयार करना है और हमें ज़रूर बताना है कि आपको हमारी नमकीन गोश्त कढ़ाई कैसी लगी। ये देखें, इस तरह से आपने इसकी सर्विंग करनी है। ये देखें, कितना ज़बरदस्त और मज़े का तैयार हुआ है। नज़र तो आपको आ रहा होगा कि कितना मज़े का और खूबसूरत तैयार हुआ है। ये देखें, इस तरह से आपने इसको सर्व करना है। इसके साथ आपने रायते की सर्विंग करनी है। रायता आप जो मर्ज़ी बना लें इसके साथ। इस तरह से आपने रायता तैयार करना है। ये देखें, इस तरह से आपने नमकीन गोश्त कढ़ाई घर में तैयार करनी है। देखिए, कितने मज़े की टेस्टी तैयार हुए। इतने मसाले भी नहीं हैं, प्याज का भी इसमें इस्तेमाल नहीं हुआ, टमाटर का भी इस्तेमाल नहीं हुआ, सिर्फ लहसुन अदरक से हमने ये कढ़ाई को तैयार किया। देखें, कितनी ज़बरदस्त तैयार हुआ। आप इसको ज़रूर घर में ट्राई करिएगा और हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारे नमकीन गोश्त की कढ़ाई की रेसिपी कैसी लगी। ये देखें,
रायता जो हमने इसमें तैयार किया, हमने इसमें प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची और हरे धनिया को शामिल कर दिया। साथ में हमने इसमें हस्ब ज़रूरत नमक, 1 टीस्पून कुटी लाल मिर्च और 1 टीस्पून ज़ीरे को शामिल कर दिया था। इस तरह से हमने रायता तैयार कर लिया था। आप इस तरह से रायता तैयार कर लें। इसको गरम गरम रोटी के साथ, चपाती के साथ, नान के साथ, खमीरी रोटी के साथ, पराठों के साथ सर्व करें, बहुत मज़ा आएगा। नेक्स्ट टाइम हम और मज़ीद मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।